हाय दोस्तों, तो ये वीडियो उनके लिए है जो सदियों से लद्दाख बाइक ट्रिप रोड ट्रिप प्लान कर रहे हैं, लेकिन शायद वो लैक ऑफ नॉलेज की वजह से अभी तक कर नहीं पा रहे हैं। तो हाँ, मतलब ये हमने लॉकडाउन में प्लान किया था और उसके वीडियोस में अब भी डाल रहा हूँ, तो शायद कुछ हेल्प मिल जाए आपको। हाय मित्रांनो, आम्ही आता लेपासून चाललोय मुब्राला। तर आमचा आम्ही बाईकचा ग्रुप डबल सीट चाललोय। बोल आता काय बोलू, आता आमचा पूर्ण ग्रुप आहे। 120 किलोमीटर आहे आणि 120 नाही, 120 का 130 किलोमीटर हा आमचा गाईड आहे। मोस्ट ऑफ 3-4 तास तर सांगितले आहेत, बघू आता किती लागतात। थांबण्यावर वगैरे आहे, हॉल्ट बी कसं काय। चला नंतर भेटू आपण, बाय। ऑलमोस्ट हमारा 8-10 बाइक्स का ग्रुप था। तो ये जो येलो हेलमेट वाला है वो हमारा गाइड था, और हम लोग जो हम दोस्त गए थे वो 8 जन थे, तो 4 बाइक्स थे हमारे। ये पेट्रोल पंप पे रुके थे हम, और यहाँ से एक्चुअली चालू होता है हमारा सफ़र नुब्रा वैली के लिए, जो एक्चुअली खारदुंगला टॉप से गुजरेगा। तो हाँ, आप मज़े लीजिए, क्योंकि जो सराउंडिंग और जो सीनरी आपको दिखेगी वो बहुत ही खूबसूरत है। आप देखते रह जाओगे सच में। ये है प्रथमेश और अमित। अजिंक्य और प्रवीण। ये बाइक पे है ललित और अनु। ये है मैं और महेश। ऑलमोस्ट हम आधे रास्ते में पहुंच चुके थे, आधा पहाड़ चढ़ चुके थे और स्नोफॉल चालू हो गया। तो बहुत से ऐसे दोस्त थे जिन्होंने स्नोफॉल ज़िंदगी में पहली बार देखा था, तो बहुत एक्साइटेड थे, बहुत ज़्यादा हैप्पी थे वो। यहाँ पे हम रुक गए थे क्योंकि यहाँ पे एक छोटा सा शॉप था जहाँ पे आप एक्सेसरीज़ ले सकते हो ये विंटर सीज़न के लिए, जैसे कि ग्लोव्स, सॉक्स, स्टॉकिंग्स और बहुत कुछ, मतलब मास्क वगैरह। इस छोटे से ब्रेक के बाद हम फिर से निकल पड़े। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे थे, पहाड़ चढ़ रहे थे, स्नोफॉल भी उतनी तेज़ी से बढ़ रहा था। ऊपर थोड़े रास्ते भी ख़राब थे और स्लीप होने के चांसेस थे, इसलिए हम लोग बाइक भी धीमी कर चुके थे स्लीप होने से बचने के लिए। और जल्दी हम पहुंच चुके थे खारदुंगला टॉप पे। यहाँ पे हम ज़्यादा देर नहीं रुके क्योंकि बहुत हेवी स्नोफॉल हो रही थी। और हम निकल पड़े आगे की ओर, नुब्रा वैली की ओर।
15-20 मिनट में हम लोग पहुंच चुके थे नीचे, और फिर नीचे जाके हमने यहाँ पे नाश्ता ब्रेकफास्ट किया। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंथ हो जाएगी और शायद किसी को पसंद भी ना आए, तो ठीक है, आगे के वीडियोस में अलग वीडियो में डालूँगा। सो बाय। गलती से ये वीडियो किसी को पसंद आया रहेगा तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करो और लाइक करो।